देखिए दोस्तों, ये लड़का जमीन में दफन होता है और हेल्प के लिए चिल्ला रहा होता है। तभी एक लड़की आती है और बिना हेल्प किए उसके पास रखे पैसों को उठा कर ले जाती है। तभी सामने से एक लड़का आ रहा होता है और जमीन में दफन लड़का इससे हेल्प मांगता है और वो लड़का भी पैसों को लेकर बिना हेल्प किए वहाँ से चला जाता है। तभी वहाँ एक और लड़का आता है, वो जमीन में दफन लड़के को वहाँ से बाहर निकाल देता है, जिससे वो लड़का उसका हाथ जोड़ से शुक्रिया अदा करता है। तभी वे तीनों लोग इंटरव्यू देने के लिए कंपनी में पहुंचे होते हैं। जब कंपनी का बॉस आता है तो वो वही बंदा था जो जमीन में दफन था। तभी वो बॉस बोलता है, मैं तो आप लोगों का ईमानदारी का टेस्ट ले रहा था। तभी वो बॉस इस लड़के को जॉब पर रख लेता है। क्या इस बॉस ने सही किया? कमेंट में जरूर बताएं।